देखिए दोस्तों, चोरी करने की तरीके भी अजीब और गरीब है। ये एक बंदा बाइक में पेट्रोल डलवाकर अपनी दोस्त की कार में पाइप की मदद से पूरा पेट्रोल डलता है और जब कार की टैंक फुल होती है तब पेट्रोल पंप वाले पेट्रोल की 12,000 रुपया हुआ बोलता है। तब ये बाइक वाला बोलता है, क्या तुम पागल हो? इतनी सी बाइक की टंकी में कैसे इतना ज्यादा पैसे का पेट्रोल भरेगा? पर ये चोर के साथ न सोचा हुआ हादसा होने वाला है उसको देखने से पहले। बेटे, मुझे इग्नोर मत करना। मैं दुर्गा माता हूँ। आज जो भी मुझसे मांगेगा मैं तुम्हें दूंगी, मगर तुम्हें मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक कर फॉलो करना होगा और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में जय माता दी जरूर लिख देना। जब ये दोनों पेट्रोल चोरी कर रहे थे तब ऑफिस से मालिक सब देख रहे थे और दोस्तों मालिक ये चोर को 2 गुना पैसा ले लिए।